अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करना तुम सारे दोस्त ठीक ठाक हो सो। अज का व्लॉग शुरू करीने आए ते मैंने वीडियो की तरफ ट्रैक्टर छां ते खड़ा होना। सब तो पहले ट्रैक्टर छां ते खड़े ने, उस तो बाद बात कोई नवा काम करे। ट्रैक्टर आज मैं पहली बार चलाया पिया, बात पता लग सी। फाइनली भी बार देखा ट्रैक्टर तो चढ़दा पिया, बात देखते हैं भाई चलता है कि नहीं। बाहर तो गए खैर नाल गेर शेर नूटल कर गिनू। उस तो बाद चाबी बिच को नहीं खड़ी, मैं घिन के आ गई इसकी चाबी हूँ लेंदे पे देखा मत। चाबी लग गई है, सारा ही बल गई है, चेक करो। इस तो बाद हूँ नंबर सलाफ मारन का माशाल्लाह स्टार्ट थी गया ट्रैक्टर। गरम करीने 2 मिनट बात नहीं छां पे। गेर शेर लेने हैं तो बात भी बार गेर ला दिता नहीं। गेर लाने के बाद रेड़ तपी है बैक करीने क्योंकि बकरियां खड़ी तले आ वैसे दोस्तों चास आँदी इस ट्रैक्टर पे छां तो खड़ा के मैं कौन बंद काट छोड़ा से सोच बंद करीने आए तो बात बस अगा का व्लॉग शुरू करीने आए। देहातां ये काम होंगे सवेरे सवेरे उठी के चाह पीवनी तो दातरी हथें ते टुरा वजना घा करना। तो उस तो बाद बात घर रोटी तां मिलती है। ये जिया काम है जितना ही मुका रोजाना सवेरे शुरू वाला उसे मुंड तू थी सवेरे सवेरे रोजाना वाला घा तो वाला पानी तो वाला माल को छां ते बनो होते दूध पीवने सौखे न कोई। दोस्तों आज तो आपको असा ट्रैक्टर का बच्चा दिखाने आए पर ट्रैक्टर खड़े तो ये और लाइज का बच्चा चेक करो। मैसी फर्गोसन 135। फाइनली संगात मैं आया बता थोड़ा जी रोड ते क्योंकि इतना सर्विस चंगी आती है। मैं कोई वीडियो अपलोड करीने आए ते कोई बे सैर करीने मना तो गुआरे फिर गए, ये साइड खाली पई है। दोस्तों मैं उम्मीद करना थोड़ा व्लॉग अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को मार दो जल्दी सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले व्लॉग के अंदर। अल्लाह हाफिज।